एहू हा थे जोरा, ओहू हा थे जोरा, काभी पबोरा, कपारे पबोरा, कमरी में के हूँ, तकतरी में के हूँ, रजाई में के हूँ, दुलाई में के हूँ, भक्ती के रंग में रंगलगाओं देखा, धरम में करम में सनलगाओं देखा, अगल में बगल में सगलगाओं देख अमोसा नहाय चलल गाओं देखा अगा चलिए साथियों आज सुनते हैं कलास गोतम जी की कविता अमोसा के मेला यह मेरी बड़ी प्रीय कविता है और कलास गोतम जी को मैंने सामने पहते हुए देखा है हलाकि उनके पहने का अंदाज और उनके पहने का जो कौशल है वो तो अद्भूत है लेकि मुझे लगता है कि एक तो प्रासंगिक भी है और सांदर्भिक भी इसलिए कि अभी बहुत सारी चर्चा मातरी भासाओं को लेकर चल रही है तो हम उस संदर्भिक भी इसे देख सकते हैं कि लोकभासाओं की धज क्या होती है लोकभासाओं की आत्मियता क्या होती है लोकभासाओं में संप्रेशनियता क्या होती है वह तो है ही और अब जो मातरी भासाओं को लेकर के काफी चर्चा है तो हम अपनी अपनी मातरी भास को याद करें और के लाश गौतम जी की अमोसा के मेला को सुनते हैं भक्ति के रंग में रंगलगाओं देखा एक चीज मैं और अस्पष्ट कर दू कि बीच बीच में कभी की कुछ टिपड़ियां भी है तो मैं चाहूंगा कि उन टिपड़ियों को भी ले लिया जाए चुछी कविता को समझेने में उससे थोड़ी आसानी हो जाती है तो सुरू करते हैं अमोसा के मेला अमोसा के मेला भक्ति के रंग में रंगलगाओं देखा धरम में करम में सनलगाओं देखा अगल में बगल में सगलगाओं देखा अमोसा नहाय चललगाओं देखा तो भक्ती के रंग में रंगलगाओं देखा धरम में करम में सनलगाओं देखा अगल में बगल में सगलगाओं देखा अमोसा नहाय चललगाओं देखा एहू हाथे जोरा ओहू हाथे जोरा काभी पबोरा कपारे पबोरा कमरी में के हूँ तकतरी में के हूँ रजाई में के आजी रंगावत रही गोर देखा हसत हुए बब्बा तनी जोड देखा घूखटरे में पूछे पतोहिया की अईया गठरिया में अवकार रखाई बताई हा यहाँ कवलाश गत्मजीत फिर ठोड़ी कभिता के बारे में और आगे बयान करते हैं कि इस गठरी और इस बेवस्ता के साथ गाउं का आदमी जब गाउं के बाहर रेल्वे स्टेशन पर आता है तब क्या इस्थिती होती है छोड़ा उसके बारे में है रेलगारी में क्या होता है तो मचल हूँ एहला चहावा उतारा खचाखच भरर रेलगारी निहारा यहरगूर रिगूर्रा ओहरलू रिलूर्रा आ बीचे में हुआ शराफ़त से बोला चपायल हके हूँ दबायल हके हूँ घंतन से उपर तंगायल हके हूँ के हूँ हा कबक्का के हूँ लालपियर के हूँ फन फनाता जीरा के नियर बपारे बपा दयारे दया तनीहम में आगे बढ़े देता भईया मगर के हुँ ढर्से तासकले नतसके मसकले नमस्के छिजलह हिताई मिताई के चर्चा पहाई लिखाई कमाई के चर्चा इसी में आगे जोड़ते हैं कलाशको तम्रीक इसी भीर में गाउं का एक नया जोड़ा है साल भर के अंदरे का मामला है वो भी आया हुआ है उसकी गती और उसकी अवस्था कि जानकारी हो जाती है बागी अब आपे आगे देखिये कि गुलब्बन के दुलहिन चले धीरे धीरे भरलनाव जैसे नदी तीरे तीरे सजल्दे ही जैसे हो गवना के डोली हसी हो बताशा सहद हुवे बोली कि गुलब्बन के दुलहिन चले धीरे धीरे भरलनाव जैसे नदी तीरे तीरे सजल्दे ही जैसे हो गवने के डोली हसी हो बताशा सहद हुवे बोली देखेली ठोकर बचावेली धका मनेमन चोहारा मनेमन मुनका फुटेहरी नियर मुस्किया मुस्किया के निहारेली मेला चिहा के चिहा के इसी भीर में गाउं की दो लर्किया शादी वादी हो जाती है बाल बचेदार हो जाती है लगभक 10-12 भासों के बार मिलती है तो वो आपस में किस तरह से क्या बात करती है उसको सुनते है तो इतने बिम्भ है वित्रो इसकविता में किसी मेले को ले करके इतनी प्रामारिकता से कलाश गोतम जीने लिखा है आगे फिर वो लिखते हैं ये कभी-कभी बड़ी दुर घटनाएं हो जाती है दो-तिन घटनाओं ने में खुद शामिल रहा चाहे वो हर द्वार का कुम हो चाहे वो नासिक का कुम रहा हो संद चववन के कुम में इलाहाबाद में ही कई हजार लोग मरे मैंने कई छोटी-छोटी घटनाओं को पकड़ा जहां जिंदगी है मौत नहीं है हसी है दुख नहीं है तो फिर देखते हैं कि अमोसा के मेला अमोसा के मेला अमोसा के मेला करवता के माई के जोरा है राई तिकुलिया के माई तिकुलिया के जो है बिजुरिया के माई बिजुरिया के जो है मचलहवे हलना तसगर धुराई चबैला के बाबू चबैला के माई गुलबिया सभत्तर निहारत चले ले मुरहुआ मुरहुआ पुकारत चले ले, छुटकी बिटववा के मारत चले ले, बिटववे के गुस्सा उचारत चले ले, गोबर्धन के सरहज किनारे भितैली, बड़े मिठे रिष्टे मिलते हैं। अंतिम पंक्तियां हैं, कि परिवार का मुखिया पूरे परिवार को कैस्टिन लेकर के जाता है। यह दर्द वही जानता है। जाने पियाला मुलावे सुखवरा के के हुँ मसाला मुलावे नुमाइस में जाके बदलके लिभौजी भैया से आगे निकल गए लिभौजी आईल हिंडोला मचल गेली भोजी दखते डरामा उछल गेली भोजी भाईया बेचारे जो अतहूंगे खर्चा भुलैले न भुले पकोडी के मर्चा बिहाने कचहरी कचहरी के चिंता बहिनिया के गवना मशहरी के चिंता फटल हुए कुर्टा टुटल हुए जूता खलीका मे खाली किराया के भूता तब आपीछे पीछे चलत जाता हूँए कटोरी में सुर्ती मलत जाता हूँए अमोसा के मेला अमोसा के मेला अमोसा के मेला अमोसा के मेला अमोसा के मेला